आज तो ना सब उल्टा ही हो गया। कहाँ लगनी थी आज मेरी बात और यहाँ सब कर रहे थे मेरे ही हलवे की बात। अब हुआ यूं कि आज तो मैं काम में इतना बिजी हो गई थी कि हलवा बिल्कुल ही भूल गई थी। अब टाइम कम और मन भी जीरो। सोचा क्या करूँ, फिर सोचा मम्मी से पूछती हूँ। अब क्या करूँ, मम्मी बोली बस ऐसा बना लियो कि जो गले से नीचे उतर जाए। हाँ, मैंने भी कहा गले से तो उतर जाएगा पर जुबान से नहीं। तभी आई एक आलस वाली स्कीम, प्रेशर कुकर में हलवा। अब गाजर काटी मैंने इसके लिए मोटी मोटी, घी इलायची ये सब प्रेशर कुकर में डाल की थोड़ी सी भुनी गाजर और अच्छे से भुना और उसको ढक दिया। बीच बीच में मैं अपना काम भी करती रही। भाई काम नहीं रुकना चाहिए क्योंकि हलवा हम इसलिए ही बना रहे हैं ये आलस वाला, ताकि और काम मेरे निपट जाए। जैसे जब भुन गया और गाजर हो गई कच्ची तो लगा दी भैया 1 2 नहीं जबकि 5 सीटी। उसके बाद मैंने जब खोला और अच्छे से मैश किया, यहाँ मैं लगी बिल्कुल फास्ट मोशन में और यहाँ चल रहा है स्लो मोशन में प्यार भरा मोमेंट। ओके मानो दोबारा लग जाओ काम पे। काजू बादाम तो अच्छे से मैंने कूट दिए थे क्योंकि काटना नहीं है, आलस वाला स्कीम में बोला। और मम्मी आई इंस्पेक्शन करने के लिए तो मम्मी ने देखकर बोला ये तो उबला हुआ लग रहा है हिमानी, थोड़ा इसको और भुनो। गई मेरी आलस वाली स्कीम। कोई नहीं, हमने इसको बीच बीच में भूनते रहे, अपना काम नहीं रुकने का और हमने रोटी बनानी भी शुरू करी। जब हमारा घी निकलने लग गया हलवे से तब मैंने डाला इसमें मावा और डाल दी चीनी। बन गया हमारा हलवा तैयार। अब सबसे पहले मम्मी जी को ही परोसा हमने। लो भाई बताओ कैसा लगा अब आपको। आज बना दिया, अब मत बनाना। बेकार बनाना। अच्छा, सही मम्मी कुछ ज्यादा ही मजाक नहीं करने लग गए हो आजकल आप। खैर मैंने चक्कर देखा और सच्ची में अच्छा ही बना था। हाँ आलस वाला तो नहीं कह सकते हैं, टाइम लगा पर अच्छा बना।